कल बारिश हुई परसों, और उन्होंने कहा जी ये देखिए बारिश हो रही है दिल्ली सरकार। अरे भाई, मतलब रिकॉर्ड तोड़ बारिश जो पिछले वर्षों में 125 सालों में हुई, और 1 घंटे के अंदर पूरी दिल्ली का पानी निकल गया। मुख्यमंत्री से लेके मंत्रीगण, विधायकगण सब सड़कों पे पाए गए। क्या ये दिल्ली के लिए बेहतरी की दिशा नहीं है? हम आपके जैसे बैठ के ट्वीट करें, आप तो ये देखते रहते हैं कि भाई मुख्यमंत्री जी ने ट्वीट किया कि नहीं किया। हम ट्वीट वाली पार्टी या ट्वीट वाली सरकार नहीं है।